ये देखो भाई, ये वीडियो बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा था, इसलिए सोचा कि वीडियो बना दो भाई। एक बंदा उल्फ को भाई खाना खिला रहा है भाई। जहाँ सब बंदे उल्फ को देख के भाग जाते हैं या मारते हैं, वहाँ इस बंदे ने देखो कितना अच्छा ह्यूमैनिटी है इस बंदे का, खाना खिला रहा है भाई। देखो भाई कितना अच्छे तरीके से खाना खिला रहा है। उल्फ भी उसको कुछ नहीं बोल रहा है भाई। देखो जानवर से प्यार करोगे तो प्यार ही मिलेगा भाई, और जानवर के साथ बिहेवियर ख़राब करोगे तो खराब ही मिलेगा भाई। काटेगा, पिछवाड़े में काटेगा। देखो भाई कितने अच्छे तरीके से ये इंसान, ये इस इंसान के लिए तो एक लाइक ज़रूर बनता है भाई। लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो।